गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मेरा नाम बंसीलाल है और मैं जम्मू से हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं J&K पुलिस में जॉब करता हूँ। साल 2000 में मुझे ट्यूबरकुलोसिस हुआ था, जिसका ट्रीटमेंट मैंने एक सरकारी हॉस्पिटल से लिया था, बट वो कहीं ना कहीं उसमें मैं पूरी तरह से रिकवर नहीं हो पाया था। और 2005 में फिर से मुझे ट्यूबरकुलोसिस हुआ, जिसके बाद मैंने फिर से इसका पूरा ट्रीटमेंट लिया। तो उसके बाद मुझे ट्यूबरकुलोसिस तो ठीक हो गया, बट एक नई प्रॉब्लम मुझे क्रिएट हो गई, जिसको डॉक्टर ने बाद में मुझे COPD नाम की बीमारी बताया, यानी क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पुल्मोनरी डिजीज। तो इससे मुझे क्या होता था कि जब भी क्लाइमेट चेंज होता था तो मुझे वो प्रॉब्लम सांस लेने में दिक्कत होती थी। मैं चल फिर नहीं सकता था, मैं बात नहीं कर सकता था, मैं लंबी बात नहीं कर सकता था, जिस वजह से मेरा एक जीना समझो कि मुश्किल हो चुका था। तो मुझे बार बार डॉक्टर के पास जाना पड़ता था, बार बार मुझे दवाइयां लेनी पड़ती थी, चेकअप करवाने पड़ते थे। तो दोस्तों, तकरीबन 1 महीना पहले मुझे किसी ने बेस्टीज के हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स सप्लीमेंट्स के बारे में बताया और मैंने वो सप्लीमेंट्स लेना शुरू किए। और मैंने फ्लैक्स ऑयल लेना शुरू किया, उसके साथ ये आंवला इम्यूनिटी बूस्टर लेना शुरू किया, उसके साथ रेस्पो केयर लेना शुरू किया और साथ में टॉक्सिक्लिन लेना स्टार्ट किया। तो ये सप्लीमेंट्स मैं लगभग 1 महीने से ले रहा हूं, जिसके बाद मुझे ये महसूस कर रहा हूं कि मुझे 50% से ज्यादा मैं अपने आप को बेटर फील कर रहा हूं। और आज मुझे चलने फिरने में कोई दिक्कत नहीं होती है, बात करने में कोई दिक्कत नहीं होती है। हालांकि मैं आज एक्सरसाइज, हल्की एक्सरसाइज भी करता हूं, जिसके बाद मैं बहुत बेटर फील कर रहा हूं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये सप्लीमेंट्स बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही बढ़िया है। और इसका आप लोग भी, अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है ऐसी, तो आप लोग भी ये सप्लीमेंट्स लेकर के इसका फायदा ले सकते हैं, उठा सकते हैं। हाय, गुड मॉर्निंग, दिस इज शिवम। मैं बहुत बढ़िया हूँ, आई नो आप सभी बहुत अच्छे होंगे, राइट। सो अभी जैसे कि सर का अपना वीडियो देखा और मैं सर की बात करूँ तो अभी से कुछ टाइम पहले मैंने इनको वेस्टीज का सप्लीमेंट दिया था। और जब मैं सर से मिला तो काफ़ी इनको दिक्कत थी, इसकी जब बात करते थे तो इन्हें सांस लेने में नहीं बनता था, राइट। और अभी मैं उनके घर पे हूँ और अभी मैं आया हूँ इनको वेस्टीज के फुट पैचेस के बारे में बताने। और उन्होंने सर ने प्रोडक्ट परचेज भी किया और अभी फुट पैचेस कैसे यूज़ करना है, कैसे मैं लगाना है, उसके बारे में आपको बताऊंगा। ओके, सो हाय, मैं आ गया हूँ सर के पास, राइट। और अभी वेस्टीज का फुट पैचेस मेरे हाथ में आपको दिख रहा होगा, तो मैं फोकस करता हूँ इसके ऊपर, राइट। दिख गया। तो अभी यूज़ कैसे करते हैं इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताऊंगा। और सर ने काफ़ी प्रोडक्ट यूज़ किया, वेस्टीज का सप्लीमेंट, फ्लैक्स ऑयल, रेस्पो केयर, और क्या क्या यूज़ किया सर आपने? आंवला यूज किया। ओके, तो सर मैम के लिए भी बहुत कुछ यूज़ कर रहे हैं। मैम को थायराइड था क्या? थायराइड, उसके लिए भी सप्लीमेंट। तो अभी मैंने फुट पैचेस के बारे में बताया, तो सर अभी फुट पैच यूज़ करने वाले हैं। और बहुत सारे लोगों को पता नहीं कि कैसे यूज़ करते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताऊंगा, राइट। इसमें आपको 2 निकलेगा पैकेट, एक में जिसमें फुट पैचेस होता है और एक में जिसमें लेवल होता है, जिससे आप अपने पैरों पर चिपका सकते हैं, राइट। फिर उसके बाद आपने इस पैकेट में से ये पैच निकालना है जो आपने पैर पे लगाना है। देन ये हमारा जो लेवल है जो हम चिपकाएंगे, और कैसे मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद क्या करना है आपने, जो इसमें प्रोडक्ट है मीन्स के जो एक साइड आ रखा होगा, अपन देख सकते हैं यहाँ पे, तो आपने क्या करना है, पहले इसको मिक्स करना है, मीन्स कि बिल्कुल इसको बराबर कर लेना है, मतलब ये सब भी साइड में आ जाना चाहिए। और उसके बाद आपने इस लेवल के ऊपर इसको रखना है। कैसे मैं आपको बताता हूँ। आपने ध्यान रखना है कि ये जो वाइट वाली साइड है ये होगा आपके पैर के साथ में, राइट। और ये जो कलरफुल है ये चिपकेगा आपके लेवल में। तो ये कुछ आप इस तरीके से रखना है इस फुट पैचेस को। तो जैसा कि आप सभी को दिख रहा होगा कि मैंने इसको बिल्कुल बीच में, मिडिल में इसको लगा दिया है। और अब हमने इसको लगाना डायरेक्ट पैरों में। तो ये लगा दिया हमने पैर में बिल्कुल फिक्स करके। आप देख रहे होंगे जो लेवल था ये बैक साइड है और जिसका मेन था वाइट वाला वो पैर में बिल्कुल चिपक गया, राइट। तो अब मैं दूसरा दिखाता हूँ आपको। तो अब मैंने ये सर के पैरों में लगा दिया है। और सर कैसा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ। ओके, सो थैंक यू सो वेरी मच वॉचिंग दिस वीडियो, राइट। और प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। एंड मेहनत मेरी, रहमत उसकी और प्यार आप सभी का। सो थैंक यू सो वेरी मच वॉचिंग दिस वीडियो। प्लीज़ सब्सक्राइब करो। बाय बाय।